सहज खांसी का वर्णन। कारण क्या है खांसी का? पहला, विषम भोजन। दूसरा, प्रकृति विरुद्ध भोजन। तीसरा, अत्यंत मैथुन। चौथा, मलमूत्र और अधोवायु रोकना। शरीर के किसी वेग को रोकना व्याधि को बुलाना है। बहुत ही चिंता करना। इन सब कारणों से मनुष्य की जठराग्नि बिगड़ जाती है। जठराग्नि की खराबी से वात, पित्त और कफ कुपित होकर सहज खांसी करते हैं। स्पष्टतः विषम भोजन इत्यादि से जब जठराग्नि बिगड़ जाती है तब रस ठीक तरह से नहीं बनता। जब रस ही नहीं बनता तब रक्त आदि धातुएं कहाँ से बन सकती हैं? अतः सब धातुएं क्षय होने लगती हैं। अब सहज खांसी के लक्षण क्या हैं? तो शरीर में शूल चलते हैं, मूविंग पेन, ज्वर होता है, दाह या जलन होती है, मोह होता है, बल क्षीण हो जाता है, दुर्बल रोगी थूकता है। जब मांस क्षीण होने लगता है तब खखार में पीप मिला रक्त आता है। वाग्भट में लिखा है, बदबूदार पीला गंध वाला हरा और लाल कफ मनुष्य थूकता है। पसलियां स्थान भ्रष्ट हो जाती हैं। हृदय गिरता सा प्रतीत होता है। आप ही आप गर्मी और शीत की इच्छा होती है। बहुत सा खाने पर भी बल क्षय होता है। मुंह चिकना और प्रसन्न हो जाता है। दांत और नेत्र सुंदर हो जाते हैं। अंत में श्वास आदि पैदा होते हैं। अब ये लक्षण है डॉक्टरी ओपिनियन है। इसके अनुसार डॉक्टरों ने भी सहज खांसी, जिससे वे थाइसिस मोनेलस कहते हैं, होने के कारण अति मैथुन, अति परिश्रम, जुकाम, सर्दी लगना और तेज चीज़ सूंघना आदि लिखे हैं। ये पुश्तैनी भी होते हैं। लक्षण क्या है? तो पहले बिना ज्वर और सर्दी के सूखी खांसी होती है। कफ मिला खून या साफ खून आता है। हाथों के तलवे सर्वदा गर्म रहते हैं। गले में खराश रहती है। पसलियों में दर्द नहीं होता या थोड़ा थोड़ा होता है। फेफड़ों के ऊपर एक तरह का शब्द होता है। सिर में दर्द होता है। भूख कम लगती है। किसी काम में मन नहीं लगता। कमजोरी रहती है। रात में बेचैनी होती है। बाल गिरते हैं। अंगुलियों के अगले भाग मोटे हो जाते हैं। सवेरे और रात को खांसी की तीव्रता बढ़ जाती है। जोर से खांसी आती है। श्रम करने से खांसी बढ़ जाती है और श्रम के बाद जल्दी जल्दी श्वास आने लगता है। कभी कभी ज्वर चढ़ता है। जीभ पर सफ़ेद लेप सा दिखता है। अगर स्त्री रोगी होती है तो उसका रजोधर्म बंद हो जाता है या अधिक होता है। चिकित्सा करने से आराम प्रतीत होता है और यदि रोग पुनः प्रकट होता है तो पैर फूल जाते हैं और ज्ञान नहीं रहता। ऐसा रोगी मृत्यु यंत्रणा से अधीर होकर मृतप्राय या मृत्यु को प्राप्त होता है।